आप ये उंगली पर रखी हुई मक्खी देख रहे हैं, दरअसल ये मक्खी नहीं है, ये एक यूएवी ड्रोन है जिसका इस्तेमाल खुफिया काम के लिए होता है। इसका वजन 0.3 ग्राम है, यानी एक मक्खी के बराबर, और ये 500 बार, 1 सेकंड में 500 बार अपने पंख फड़फड़ा सकती है। अब समझिए, वीडियो भी रिकॉर्ड करता है, तस्वीरें भी खींचता है और रियल टाइम डेटा भी भेजता है। इसे चाइना की नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ डिफेंस टेक्नोलॉजी ने बनाया है और इसका इस्तेमाल कोवर्ट ऑपरेशन, खुफिया ऑपरेशन, सर्विलांस और जासूसी के लिए इसका इस्तेमाल हो रहा है। अगर ये आपके घर में हो तब भी आप ये नहीं पकड़ पाएंगे कि ये असली मक्खी है या कोई जासूसी ड्रोन है।